जैसे कि दोस्तों आप लोगों को पता है बोया M1 माइक जो है वो एक बेस्ट क्वालिटी का माइक है, लेकिन हम लोग इसे डेली बेसिस में यूज़ करते हैं तो ये एक न एक दिन नॉइज़ का प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है। आखिर ये नॉइज़ क्यों आता है और इस नॉइज़ को हटाने का क्या प्रोसेस है, आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को बिना देरी किए शुरू करते हैं। लेट्स बिगिन। बोया M1 माइक में अपने नॉइज़ को रिमूव करने के लिए दोस्तों आपको पहले स्टेप तो आपको अपने माइक के पावर बटन को चेक कर लेना है, कैमरे की तरफ ऑन है या तो स्मार्टफोन की तरफ ऑफ है। अगर दोस्तों स्मार्टफोन की तरफ ऑफ है तो ठीक है, और दोस्तों अगर फिर भी आपका नॉइज़ रिमूव नहीं होता है तो आपको दूसरे स्टेप की ओर जाना है। दोस्तों दूसरे स्टेप में आपको करना क्या होगा, आपको अपने बोया माइक का बैटरी जो है आपको रिमूव कर देना है, और रिमूव करने के बाद आपका बोया माइक जो है नॉइज़ फ्री हो जाएगा। और दोस्तों इस प्रॉब्लम को ठीक करने के बाद आप इज़िली अपने वीडियोस को क्रिएट कर पाएंगे और एक अच्छी वॉइस क्वालिटी फिर दे पाएंगे। तो आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया है। वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं कुछ नए इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।